हेलो दोस्तों, मैं हूं सोम और आप देख रहे हैं मेरे साथ सोमवेल लैब। और आज हम बात करेंगे डे 2 के बारे में। और देखिए, डे ले जाऊंगा अपने कीबोर्ड की तरफ और साथ ही साथ मैं बताऊंगा कीबोर्ड में आपको आज क्या ध्यान देना है। आज हम थोड़ा सा आगे बढ़ेंगे जिसमें हम आर ए यू और ए के इसमें आज फोकस करेंगे। और ये सारा जो प्रोसेस होगा वो हम स्क्रीन के ऊपर करेंगे। तो यहाँ पर मैं आपको सिर्फ टाइपिंग का बताने वाला था। होम रो हम पहले भी कर चुके हैं। अगर आपने वीडियो नहीं देखी है तो आप फिर से वो वीडियो ज़रूर देख लीजिएगा, जिससे आपको क्लियर हो जाए सारी चीज़ें। और मैं आगे का जो स्टेप है जिसमें हम टाइपिंग करके मैं आपको स्क्रीन पे बताऊंगा वो टाइपिंग कैसे होगी। और स्क्रीन में भी वो कीबोर्ड होगा आपका डिजिटल कीबोर्ड, तो उस तरीके से भी सारी चीज़ें आप देख पाएंगे, राइट। तो अब मैं आपको सीधा स्क्रीन पे ले चलता हूँ। हम टेस्ट ले लेते हैं और टेस्ट में हम करेंगे एक टाइपिंग टेस्ट लेते हैं, जो हम 1 मिनट का एक टेस्ट ले लेते हैं और देखते हैं कि हमारी टाइपिंग आज कितनी है। आज डे 2 है। लेट्स चेक। 30 डेज का जो टाइपिंग चैलेंज चल रहा है, 30 डेज के अंदर हमें 80 वर्ड पर मिनट तक टाइपिंग ले जानी है। लेट्स चेक कि हमारे अभी की एल एन एस बैलेंस स्वीट फ्रूट्स डे राइट हैव rain to see inside that is usually eaten fresh melons or good, so source of vitamin A and C, common melon include cantaloupe, honeydew, and caspa. Melons are related to clouds, cucumbers, pam। देखिए टाइपिंग स्पीड कितनी होगी हमारी 47 और 97 की एक्यूरेसी होगी है। हम चले यू आर के कीज के बारे में ऑफकोर्स हमने बात की थी। लेट्स चेक। हम आगे बढ़ते हैं, देखते हैं अब टाइपिंग क्या है, राइट। बढ़ते जाएंगे यू यू के यू के जे के यू के स्पेस यू यू स्पेस जे यू स्पेस, इस तरीके से आगे बढ़ते जाना है, राइट। आगे आर आ गया है, आर को दबाइए। देखिए बिल्कुल आप देख भी सकेंगे स्क्रीन में सब कुछ। आर आर एफ आर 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 एफ आर आर एफ एफ आर आर एफ आर एफ स्पेस आर आर स्पेस आर स्पेस। बोलने से काफ़ी अच्छा फील होता है क्योंकि हमें वो पता है कि कैसे काम कर रही है। आर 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 यू आर यू यू आर यू आर आर यू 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 आर यू आर यू आर आर यू यू आर आर यू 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 आर आर यू आर आर यू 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 आर यू। तो इस तरीके से आगे बढ़ते जाना है। और ये बोलने से काफ़ी अच्छी प्रैक्टिस हो जाती है। होमरो बिल्कुल देखिए हमारी जो फिंगर से वापस आनी चाहिए, राइट। जैसे गलती कम हो, जे स्पेस यू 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 स्पेस जे जे एफ स्पेस आर आर स्पेस एफ एफ यू यू स्पेस जे स्पेस यू यू एफ आर स्पेस आर स्पेस, राइट। इस तरीके से बढ़ते जाना है। फिर के को दबाइए। देखिए बहुत सारी चीज़ें बताता भी है। के जे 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 के जे जे के जे जे। एक्यूरेसी भी 41 तक पहुंच गया है। अब आई थिंक गेम आने वाला है। लेट प्ले गेम। जे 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 एफ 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 आर जे जे के आर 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 एफ एफ के जे आर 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 एफ के जे आर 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 के एफ आर के एफ आर आर के जे आर एफ एफ आर। इस तरीके से आगे बढ़ गए हैं। आप क्या देना है, क्यूरियस वर्ड पर मिनट क्या होता है आपने बता चुके हैं। वर्ड पर मिनट क्या होता है, वर्ड पर मिनट का मतलब WPM क्या होता है इसमें बताया गया है। लेट्स आगे चलते हैं। के जे एफ आर आर के जे सॉरी जे जे एफ आर आर के जे एफ आर आर के जे एफ आर आर के जे एफ आर आर, इस तरीके से अब इसको कंप्लीट करते हैं। बोलिएगा ज़रूर। के यू यू यू
आर आर यू यू के के आर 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 यू यू के स्पेस यू यू आर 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 यू यू आगे यू आर के आर यू के आर आर यू यू आर यू के आर यू आर के यू आर यू आर के आर यू आर के यू। ठीक है, एक्यूरेसी काफ़ी मैटर करती है। अगर आप बोल के लिखते हैं तो काफ़ी चीज़ें आसान हो जाती हैं, राइट। क्योंकि बोलने से क्या रहता है, आपको याद भी रहता है कि आप लिखने क्या वाले हैं, राइट। इस तरीके से बढ़ते रहना है आपने। ठीक है, मैं थोड़ा कम बोल रहा हूँ बट आप ज़रूर बोलिएगा, मेरा थोड़ा सा गला खराब है, इस कारण से मैं थोड़ा सा कम बोल रहा हूँ। बट आप प्रैक्टिस करते समय बिल्कुल बोलेंगे तो बेटर रहेगा। आपकी जो टाइपिंग है उसमें इम्प्रूवमेंट ज़रूर है। जब भी दबाना है के इस तरीके से आपने बढ़ते भी जाना, बोलना ज़रूर है, बहुत इंपॉर्टेंट है, काफ़ी ज़्यादा इजी रहता है बोलना, और बोलने से आपको याद भी रहता है आप क्या लिखने वाले हैं। यू आर के जे यू आर स्पेस जे आर के यू आर जे स्पेस एफ जे के एफ यू आर। ठीक है, थोड़ा से बचे हैं, हम कंप्लीट करने ही वाले हैं। के यू आर आर के यू आर आर एफ के यू एफ आर जे यू यू जे जे आर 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 जे यू आर के एफ यू आर के जे यू आर आर एफ। ठीक है, इस तरीके से। और देखिए हमारा जो लेसन है यू आर के ई एंड हमारे जो स्टार्स हैं हमें मिल गए हैं 37 का हमारा पर मिनट निकल के आया है, और एक्यूरेसी हमारी 28 वर्ड पर मिनट है, और हमने 3 मिनट का समय दिया। तो इस तरीके से हमारा छोटा सा भी एक कंट्रीब्यूशन रहता है अगर टाइपिंग की तरफ। ऑफकोर्स धीरे धीरे ही कंसिस्टेंटली हम जो चीज़ें फॉलो करते हैं उसमें इम्प्रूवमेंट दिखती है और हम आगे बढ़ते जाते हैं। ओके दोस्तों, फिर मिलते हैं अगले नेक्स्ट डे 3 में, और वहाँ देखेंगे अपना टाइपिंग टेस्ट लेके, और साथ ही साथ ये जो हमने लेसन है वो कंप्लीट करके मिलते हैं दोस्तों।